तो गाइस माइक आ गया अपना और ये टाइम हो गया 7:30 बज गए। हे गाइस, स्वागत है आपका फिर से हमारे चैनल पे। जो चैनल पे नया, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबाएं ताकि आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। तो गाइस सुबह के 11 बज गए और काम तो मेरा 8 बजे ही निमट गया था। फिर मैंने सोचा कि चल कपड़े धो लूँ, कपड़े हो रहे थे काफ़ी शाम के टाइम, फिर बहुत ज़्यादा काम हो जाए तो फिर मैंने कपड़े धोए। भाई कपड़े कुपड़े धो गए, फिर मेरा काम अब निपटा पूरे। और आज मौसम भी सुबह का ख़राब है, बिल्कुल बादल से हो रहे हल्के हल्के सी, मतलब हल्के से ही हो रहे, ज़्यादा नहीं हो रहे। और बिल्कुल ठंडी हवा चल रही थी सुबह, इतनी ज़्यादा ठंड थी कि बहुत ज़्यादा ठंड थी भाई। और लोगों की तो जीरी भी कटनी बाकी है, लेकिन ये राम किसी की नहीं सोचता है, तो अपने बारी से लेके आया जाए। तो 3 किले मारे बाकी है और बाकी कट गए 3-4 किले, 3 और बच रहे मेरे। तो भाई मैं 1-2 दिन में कल या परसों को वो भी कट जाएंगे। तो भाई बने रहना भी लोग में दिखाते हैं आपको जो कुछ होगा आज, जो कुछ नहीं भी। लोग तो मैं डेली स्टार्ट कर दूँ लेकिन पूरा नहीं कर पाती क्योंकि मैं भूल जाऊँ। तकरीबन यही बात है मेरी, मैं भी लोग बनाना भूल जाऊँ, स्टार्ट करके फिर छोड़ दूँ उसने। लेकिन आज मैंने सोच रखी है कि मैं आज पूरा पूरा व्लॉग बनाऊंगी। और भाई कृष्ण और स्वीटी मेरे मजाक बना दे रहे, मैंने कहा तेरे फोन में ना 10 व्लॉग चालू पाऊंगे, हेलो गाइस स्वागत है, हेलो गाइस स्वागत है, पूरा एक नहीं पाऊंगा। तो भाई वाकई में यही बात है, मैं भूल जाऊँ फिर आज तो मैं बना कर छोड़ दूँगी, आज मैं व्लॉग नहीं छोड़ती। और मम्मी जी सत्संग में जा रही है और भी 11 बजे आने का टाइम तो उनका 10 बजे का था, लेकिन आए नहीं, वेट कर रहे, काफ़ी टाइम हो गया, 1 घंटा लेट है। मैं पता नहीं तो मैं गाँव में कहीं चली गई या किसी और के दुख सुख में बैठने चली गई, वो हमने पता नहीं, क्योंकि आज मम्मी जी बताया भी नहीं गई है। तो भाई देखते हैं किस टाइम तक मम्मी। शख्स को देखो, अब ये घास घूस डाल के आए भैंसों को, अभी नहा के आएंगे। ये शख्स बहुत ही गुस्सेदार है। और बच्चे ये देखो खेल रहे। जो तने नु गया ना रात ना मम्मी मेरा पेट दुखा है, फिर तने मैं बताऊंगी। देखियो सिर पेट किसका नहीं दुखेगा, नु बताओ कितना जोर लगा ऊपर बोल बगान में है। हाँ ना बेटे नू नहीं करो। वो देखो भी मैंने कपड़े धो रखे, अरे कोल पर ओ भी हल्की हल्की ठंड हो रही, पूरा मजा आ रहा। हल्की हल्की सी ठंड है, हल्की हल्की गर्मी है और बाहर बिल्कुल इस टाइम मन लगा है। तो दिखाती हूँ आपको। तो भाई यहाँ पर किशन ने और संजू ने साफ सफाई का काम शुरू कर दिया क्योंकि दिवाली आने वाली है इसलिए। और यहाँ पर हमारी सब्जी सारी बो दी, मूली गाजर गोभी शलगम सभी चीज़ बो दी। और जब तक फटाफट साफ कर दूँगी क्योंकि फिर गंदा फूला लगा, बिल्कुल मेरे को खुद पसंद नहीं। तो मेरा मन भी लगा इस टाइम यहाँ काम करते वक्त, तो मैं लग जाती हूँ फटाफट अपने काम पे। पहले अपनी झाड़ू देखती हूँ कहाँ पड़ी, ये पड़ी मेरी, ये तो कौन है भाई। मैं हाथ आड़े रड़ के समरू उस तनी में समर सकती ना, मनसता बिल्कुल भी मजा आता, इतना जोर लगा उसमें समरती आना, ये पान लग दुकान। और जो हाथ का ना उससे फटाफट समझ जाए और बिल्कुल साफ सुथरा समझ जाए। तो पता नहीं कहाँ हो, उसमें ढूंढती हूँ और लग जाती हूँ काम पे। फिर मिलते हैं आपको समझने के बाद। था पूरी हलवा खीर ये चीज़ बनाने जा रही, मैं बनाऊँगी हलवा खीर और ये बनाऊँगी पेठा पूरी। तो लग जाती हूँ काम पे, फटाफट मैंने जीना दे दिया। अब मैं खीर रख दूँ सबसे पहले। तो भी मैंने बनाई दी सब्जी पेठे की, आटा गूंद दिया और पारुल बनाने लग रही खीर। खीर बनने में थोड़ी सी कसर है, मैं खीर बना दूँ इतना चुला बैठ, जो वो बना देगी हलवा, क्योंकि हलवा पारुल बेस्ट बनाओ, बहुत ही अच्छा बना हुआ है। तो वही मेरी खीर में कसर रह रही थोड़ी सी, इतना मैं बैठ जाऊँ यहाँ से और पारुल हलवा बना देगी। और आज हमने अष्टमी की मतलब कढ़ाई इसलिए श्याम ने करी क्योंकि हमने पता नहीं था, क्योंकि हम बढ़ती भी नहीं रहते बस पापा जाओ जाओ मंदिर मंदिर में, मारते किसी ने बताया भी नहीं। और हमने स्टेटस देखे दूसरे किसी कह रहे थे, स्टेटस लगा रखे थे, पर बोले आज तो 8 थी मखाइब के तब तो मखा चल सांझ नहीं करेंगे। मम्मी भी सत्संग में चली गई थी, मम्मी ने भी नहीं बताया, मम्मी ने भी दोपहर से ना आई, मम्मी लेट आई थी तो आकर बताया, इसलिए लेट हो गई, आज शाम के टाइम करना पड़ गया। तो भाई लग जाए काम पर नहीं फिर तो भाई पूरी बन के हो गई तैयार। हेलो गरमा गरम क्या है सब्जी कैसे खेल लो? पिट्ठा पिट्ठा छोले तो कल बनाए थे। मर गोला का ना छोलो छोले का अपना गाड़ी पर बन लिए जी उतर गया जब मैं तो फिर मैंने सोची पिट्ठा बना ली। चलो फिर मैं जाऊँ 5 मिनट कुछ काम जाएगा हूँ, सामान आ गया अपना, माइक आ गया तो मैं माइक लेकर आऊँ। तो गाइस मैं आ गया हूँ घर तक बाहर ही थोड़ा सा, और फ़ोन आया मेरे पे माइक वाला का, माइक ऑर्डर कर रखा था। और मेल तो सुबह की आने लग रही है, 10-12 मेल आएगी तेरा माइक आ गया, और फ़ोन कोई कर नहीं रहा।
ये फ़ोन आया उसका, और मेल का मैसेज आया मेरे पे भी, कैंसिल हो गया दोबारा। फिर मैंने फ़ोन कराया, वो उसने बोलिया कि मैंने फ़ोन करा था। फ़ोन करा ये 7 बज रहे हैं, ये डिलीवरी का टाइम थोड़ी है 7 बजे का। तो ये मैंने दोबारा फ़ोन कराया, वो पास में गाँव में है रहा, और मैं जाकर लेकर आऊँ ना माइक ने, तो काफ़ी दिन हो गए, बहुत तंग हो रहे थे माइक बिना। तो ये अच्छी क्वालिटी मिलेगी वॉइस में भी। मैंने एड्रेस दे रखा था अपना पूरा सड़क का, यूनिवर्सिटी का, तो वो चला गया। तो ये बच जा रहा है वो दूसरा गांव में, एक देवरा गांव में, तो पास में अपना पुल है, उस पर मिल लेंगे उससे, और माइक लिए आएंगे जाके। तो गाइस माइक आ गया अपना, और ये टाइम हो गया 7:30 बज गए, और दीवान लगे गाने बजाने बिकता है। तो माइक की अनबॉक्सिंग करेंगे पार्लर के शामी। चलें फिर। माइक आ चुका है आपका। क्यों गया? क्यों? आवाज फिर से कोई बात नहीं, अनबॉक्सिंग करेंगे, इसकी बंद करेंगे। माइक की अनबॉक्सिंग करेंगे सारे बैठ के। अब खाना खा लिया या क्या देख लग रहा, कर देंगे अनबॉक्सिंग करेंगे। पहले खीर हलवा पूरी खा ले मेरा, टोन लग रहा है पीछा पड़ रहा है बेटे। खीर खा ली, ये खाना है खीर हलवा। तो वही दिमाग पर रियांस पर रह नहीं जाता, बोल रहा है कि पापा अनबॉक्सिंग कर दे इसकी। तो माइक की इसकी अनबॉक्सिंग करनी पड़ेगी, इन पर रह नहीं जा रहा, जो भी ठीक नहीं, रोटी भी नहीं खाने दी बेटा तुम्हें। क्यों देखना? पापा 3,480 का नहीं 3,000 कितना का लिख रहा है? 3,480 3200 रुपये का भाई, 3200 का एडी फ्री म्यूजिक। चलो करते हैं अनबॉक्सिंग इसकी। जल्दी जल्दी कर दे, माना देखे नहीं जा रहा, बस देख। तो भाई ये इसका जो डब्बा है क्या इसका, और ये इसका आधार कार्ड नहीं है, वारंटी कार्ड है इसका। किस चीज़ का भाई, कितने दिन की वारंटी है इसकी, तो ये चीज़ है, ठीक नहीं है। हाँ। तो इसे रखते हैं पर साइड में। तो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं अभी। तो ये आ गया भाई इसका, ये इसकी पन्नी है, इसका बारकोड लग रहा, और ये है अपना माइक। कैसा लगा? अच्छा है, बहुत अच्छा है, एक नंबर है। देखिए ये है माइक भाई, तो इसने खोल कर दिखाऊंगा। तो गाइज आवाज़ आप देख सकते हो कैसी आएगी, और ये है जो हमने मंगवाया है गर्नेरियो का, और माइक मैंने भी लगा लिया है, और दिवांश ने भी लगा लिया है। और दिवांश को उठा बिठाऊँगा, और देखो भी आवाज़ बढ़िया होगी। दिवांश पर बैठ वहाँ पे। तो अनबॉक्सिंग मैंने ऐसी कर दी, देखो ये देखो, ये इसकी पिन है, बहुत सारी पिन आई है इसकी, एप्पल की, आईफोन की, और दूसरे और भी पॉइंट दे रखे हैं, तो सब में फिट होगी। और इसका ये इसका केस है, इसके अंदर ये मतलब जो पॉइंट होते हैं ना, ये चार्ज होते हैं इसके अंदर। एडवांस लाइट डाल दे इसके अंदर, ये इसकी डब्बी के अंदर डाल दें। तो हमारी आवाज़ बता सकते हो कैसी आ रही है कि नहीं आ रही है। और आज तो ये मतलब ये आ गया अपना माइक, तो इसकी बहुत ज़्यादा खुशी है, क्योंकि वॉइस में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही थी और क्लियर नहीं आ रही थी। तो भाई पारुल लग रही है माइक टेस्ट करने इसका, चल बुरा के सही करेगी, अल लगान लग रही है जा। सही लग गया क्या? हाँ लग लिया, कहाँ जाऊँ? बग चढ़ जाए ऊपर ऊपर कोठा पे। तो उरे मैं खड़े हूँ, देखा है आवाज़ आवेगी नहीं आवेगी। देखिए कभी कनेक्शन तोड़ दिया है, तो अब तक भी आवाज़ आ रही होगी। इसका यो बेनिफिट है, अगर कोई मतलब कोई नाटक वगैरह बनावेंगे तो उसमें आवाज़ सही आवेगी। आराम तो बोल, कोई दिक्कत नहीं है, आवाज़ पूरी आ रही होगी, बढ़िया आ रही होगी। देखिए वो उठ खड़ी है, तो भी खड़ी आए ए ताई। हाँ बेटी, इब नाटक बना करेंगे, पूरा मजा करेगा। घना होगा बेटी। कैमरामैन भी दुखी नहीं होने का, नहीं कभी तेरे मुंह ले जाता फोन ना, कभी मेरे मुंह ले जाता है ना ताई। ए बेटी कल हड़ताल पे बैठूंगी, चलिए मेरी गिल्ला। ठीक है ताई, कल गोसो के नाम की हड़ताल करेंगे, रेट बदवाएंगे। ये गोसो की लालचन ताई है, बस यही हड़ताल कर दी रहा। हाँ देख लो भैया, माइक चेक करने के मैं आवाज कर रहे, मैं रसोई में हूँ और पारुल कितनी दूर खड़ी, और कैमरामैन ने दुखी नहीं होना पड़ा है।
ए वहाँ चल लेंगे, आज घूम के आऊंगे मेरा भाई चल थोड़ी देर नहर पे घूम के आऊंगी। तो भाई बताइए आवाज कैसी है, कैसी नहीं, बहुत मतलब तंग हो रहे थे हम इस। सबका बढ़िया फायदा तो ये हो गया, मैं खुल का भी लोग नहीं बढ़ाऊंगी गाइज। हेलो गाइज, मैं कभी प्यार आवाज सुन जाए, ये भी इसका फायदा हो गया मैंने। ये मैं राम तभी बोल लूंगी कुछ किलकी वाली बात जाओगी मेरी। ओके हाँ मजा आप कैसे हो? मना मंगाया है यू अपनी इनकम था, अपनी इनकम तो मंगाया ना कृष्ण, हाँ है ना। मैंने खुद की इनकम था, जो मेरी इनकम आई थी उस पर मंगा, चल कोई नहीं मंगाऊं, और भी कुछ मंगाना ही भी अगले महीने ऑर्डर करूंगी अपनी इनकम था। और एक चीज और आने वाली है, एक चीज और आने वाली है भाई, जो बहुत बड़ी चीज है, और सारी छोटी छोटी चीज इकट्ठा होगी। 1-2 दिन में हम सरप्राइज देंगे आपको, क्या आने वाला है क्या नहीं, वो सरप्राइज है। एक एक करके तीनों को मिलेगा, हाँ तीनों ने लेना ना एक तो वो करके। क्या चीज है, तो रिवील कर दे भाई। अभी नहीं तो भाई अभी नहीं करेंगे वो, हम क्या लेने वाले हैं आप सोच सको के हो सके कि नहीं, कमेंट कर दियो हम क्या लेने वाले हैं। मतलब बढ़िया। नहीं हाँ टेंशन लेने दे थोड़े देर, क्या आवेगा क्या आवेगा। हाँ तो तो ये क्वालिटी में भाई इंप्रूव करेंगे जितने भी वो शेयरिंग वॉइस की improve वॉइस की करती है। प्रॉब्लम थी वो तो होगी, हाँ तो ये थोड़ी आवाज आ रही सी होगी, आप भी बताइए कैसे आ रही है, नहीं आ रही है, ठीक नहीं है। थोड़ी सी वीडियो धुंधली है, उसका भी सॉल्यूशन जल्दी लेके आएंगे। और अब आएंगे एक पे एक नाटक, गजब गजब। हाँ है ना, क्या फालतू तन्नू का डब्बा लेके दिए, निको मेरी तो टांग टूट गई, कहाँ चल गई देखा वो लेकर फेंक गया। वो अंदर चली गई, माइक लेकर बोल रही होगी भी तेरा आवाज आ रही होगी। डब्बा लेगा एक डब्बा, इसका ये तो है ना, इतना सेट अंडी है करवाया देखिए, है। और इधर बटुआ इतना अंडी है ना, पागल बढ़ा दिया मैंने। सही आ रही है आवाज। हाँ, हो गई आवाज। देर लेने नहीं, इतनी देर लगा था। बात ये सी करो थम, और लहसुन दे भी ना पैक करके। इन्हें डब्बे लगा दो बंद करके अभी। कुकर होगा ये एक पैरों से एक पैरी से रख दो। एक पैरी से ये उल्टा सुड़ लग बंद तो कर लेना है। का तो होगा बंदी हो, ये बटन है ना, एक दबा के एक चल रहने दे। यू यहाँ तो होगा फिर। ये बंद करने का इसका दबा के रखना ना, दबा के रख बस। ये हो गया बंद। ये भी एक चालू है, तुम एक भी काम कर आज में बताइए भी कुकर का लेना इसमें, ये ऊपर करना इसका ये मुंह है। चार्ज ऑटोमेटिक लग गया, इसके अंदर चार्जिंग का ऑप्शन है, देखो यू भी चार्ज करना पड़ेगा। ऑन लग रहा है। हाँ डब्बे पे चार्ज करने लग रही है, 2-3 बार चार्ज करेंगे ना यार। और इसमें ध्यान से देखेंगे ना, इसमें पॉइंट लिखा मिला देखो, 100% बैटरी फुल है, दिख रहा है। हाँ तो मेरी बात सुनिए, सब चार्ज करने का हाँ ये भी चार्ज होगा इसका, ये नीचे नीचे ये ऑप्शन इसका चार्ज यो होगा और डाटा केबल यूज रख के चल लेगा। वो तो पहला नहीं मतलब मन तेरा बढ़िया लग गया था। पहले तो अलग था। ये क्या करना है? इसे रख के जब अब इसको इसमें डाल दे तो नहीं चल दो, पहले 1100 का आया था ना। एक नहीं बोलो भाई, इसको रख दो। पहले 1100 का था, पहले वाला 1100 का है। 2200 रुपये का है। 3200 का है ना, तो अच्छी क्वालिटी है, वो सुनता के चक्कर दो पर तार आवादी वो घिसनी पड़ा थी। और मुझसे थी। सही क्या उतार वाला अब था। एक से एक खाई लिया भाई, पूरी तली हुई चीजें। अभी थोड़ा घूम के आवेंगे बाहर है। और आज हम तो भाई हम चल पड़े। कब चलेगा? मम्मी चल गई घूम के आएंगे थोड़ा सा बाहर। और जा भी लिया समझो, जा भी लिए हैं। डर लग रहा है रख कर देगा मैं के पता भाई गिर रही कि नहीं गिरी। पापा बाबा ने ट्रैक्टर चलाया, हाँ और ट्रैक्टर घुस गया, टूट गया। अच्छा चलो कोई बात नहीं। तो लग रही भाई किले बांध लग रहे बाबर उरे। अरे रियांश जान घूमने, रियांश घूमने के लिए जा रहा है भाई रियांश। चलो चलो फास्ट फास्ट चलो भाई। और पार और संग जाली आगे